दोस्तों यहाँ पर मोटी औरत बैठे होते हैं, तभी मोटू आदमी आकर किस देने के लिए बोलता है, लेकिन मोटी औरत गुस्सा कर मना कर देते हैं। और यहाँ देखकर बौना हंसने लगते हैं, तभी उधर से कालू आ जाते हैं और कालू भी अपना काला रंग दिखाकर मोटी से किस मांगते हैं, लेकिन मोटी उसे भी मना कर देते हैं। और तभी कालू गुस्सा कर जाने लगते हैं कि उधर से लंबू की एंट्री हो जाते हैं और लंबू भी कार में बैठकर किस मांगते हैं, लेकिन मोटी लंबू को भी भाव नहीं देती है। लंबू भी गुस्सा कर जाने लगते हैं। यहाँ देखकर बौना चिल्लाकर लंबू मोटू को रोक लेते हैं और अपना शरीर में कादा घस कर मोटी से किस लेने जाते हैं, लेकिन बौना जो मोटी के साथ करने वाले हैं वह देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। लेकिन इससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। बट बौना मोटी को दिखाकर जेब से बहुत सारे पैसे निकाल लेते हैं। बहुत सारा पैसा देखकर मोटी का दिल बौने पर आ जाता है और मोटी पैसा लेकर बौने को किस दे देते हैं।